ldtutorial.com is a free worldwide online study website. हेलो फ्रेंड, आज के हम इस वीडियो में ये बात करते हैं कि अगर मेरे लैपटॉप का कीबोर्ड ख़राब हो जाए तो हमें क्या करना है। जैसे मेरे लैपटॉप में क्या होता है कि पिछले साल भर से, एक साल से उसका कुछ बटन है वो काम नहीं कर रहा था। तो मेरा काम चल जाता था क्योंकि मैं वर्चुअल कीबोर्ड यूज कर लेता था, लेकिन और कुछ ज़्यादा दिक्कत हो गई। 2-3 बटनें और काम करना बंद कर दी तो मुझे दिक्कत हो गई कि भाई अब 4-5 बटन नहीं काम करे कीबोर्ड में तो कैसे काम चलेगा। तो उस कीबोर्ड बटन को कैसे हम सही करते हैं, इसके बारे में आज के वीडियो में हम बात कर रहे हैं। तो इसमें क्या होता है एक्चुअली कि आप ये मेरे हाथ में देख रहे होंगे, ये होता है लैपटॉप का कीबोर्ड का बटन। लैपटॉप का कीबोर्ड ही मान लो कि लैपटॉप के कीबोर्ड होता है ऐसे। ये इस कीबोर्ड को बदल दिया जाता है। ये इसकी प्राइस करीब 400-500 रुपये, 600 रुपये, 700 रुपये से अलग अलग लैपटॉप के अलग अलग मॉडल के साथ होता है। तो इसको ये नया खरीद कर अब बदलना पड़ता है। इसको आप खरीद कर आप ना बदलें, किसी प्रोफेशनल के पास ले जाए जो लैपटॉप का रिपेयरिंग करते हैं, वो उनके पास होता भी है, वो बदल देंगे। तो इसको बदला कैसे जाएगा, इस वीडियो में पूरी इसकी प्रैक्टिकल दिया गया है। तो आप इस वीडियो को पूरी लास्ट तक देखिए और पूरा इसका प्रैक्टिकल आपको देखने को मिलेगा। तो इस वीडियो में बने रहिए। कट जाओगे ना। छोड़ दो मेरे फिर छोड़ दो। वैसे लगा यूट्यूबर वाले जो उठा लिए इनको कुछ और काम नहीं है।